यू आर इन बल्क, आप इस तरीके से खा सकते हो। इसमें केला भी है, बादाम भी है और काजू भी है। दीज आर हाई इन कैलोरी, लगभग इसमें तो 400 या 500 कैलोरी हो ही जाएगा। ठीक है, जैसे मैंने ब्रेकफास्ट में किया ओट्स, उसके बाद में ये ले लूँगा, फिर मैं लंच लूँगा, उसके बाद मैं जिम जाऊँगा, फिर जिम से आने के बाद पोस्ट वर्कआउट में मैं शेक लूँगा, फिर लाइक रात को रहेगा आपका चावल रहेगा डिनर में और सोयाबीन रहेगा, और दोपहर के लंच में भी सेम वही रहेगा। अब आपके पास हाई कैलोरी ऑप्शन है जैसे पीनट्स, बादाम वगैरह हो गया, तो आप उसे ऐड करो ना, फिर जाके ना आपका हाई कैलोरी ऑप्शन बनेगी। आप ऐड तो करो, आप खाते नहीं हो, फिर बोलते हो कि बल्क नहीं हो रहा। बल्क होगा और वज़न भी बढ़ेगा। तो आप खाना स्टार्ट करो, और लेकिन ज़्यादा खाना।